तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Xiaomi की तरफ से आने वाला न्यू डिवाइस Redmi K20 Pro जो लॉन्च होने वाला था यहाँ पर 14 मई को, लेकिन दोस्तों अब इसकी जो लॉन्च डेट है ना वो डिले हो चुकी है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ यहाँ पर Redmi K20 Pro के बारे में कि ये कब तक लॉन्च होगा, क्या प्राइस होगा और क्या कुछ स्पेक्स रहने वाली हैं और क्या आपको इसका वेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, आपने पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए आज की हमारी ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखनी है। लेकिन उससे पहले आपने चैनल सब्सक्राइब कर लेना है, पास वाली नोटिफिकेशन बेल का आइकन है उस पर क्लिक कर देना है। साथ ही अगर आपने इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चलिए बात करते हैं यहाँ पर Redmi K20 Pro के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Xiaomi की तरफ से एक न्यू मोबाइल के लॉन्च के रूमर्स आ रहे थे कि ये लॉन्च होने वाला था यहाँ पर 14 मई को, लेकिन दोस्तों अब फाइनली इसके जो लॉन्च डेट है वो यहाँ पर डिले हो चुकी है। अब ये यहाँ पर जो डिवाइस है ना ये लॉन्च होगा यहाँ पर जून महीने के दौरान। तो अगर आप Redmi K20 Pro बाई करना चाहते थे तो आपको यहाँ पर वेट करना पड़ेगा जून महीने तक का। चलिए बात करते हैं इसकी स्पेक्स के बारे में कि क्या कुछ खास देखने को मिलने वाला है। अगर सबसे पहले बात की है इसकी डिस्प्ले की तो आपको Redmi K20 Pro में 6.39 इंच की सुपर एमोलेड पैनल देखने को मिलता है। साथ ही यहाँ पर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। और अगर इसके बाद में बात की है यहाँ पर प्रोसेसर की तो यहाँ पर आपको Qualcomm Snapdragon 855 देखने को मिल सकता है। ये 5G सपोर्ट के साथ में आपको मिल सकता है, यानी कि इसमें LTE X50 मॉडेम हो सकती है। अगर इसके बाद में बात की यहाँ पर कैमरा की तो यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरे का सेटअप देखने को मिल सकता है बैक में, जिसका जो फर्स्ट सेंसर होगा वो आएगा 48 मेगापिक्सल का जो आएगा Sony IMX586 के साथ में। साथ सेकंड सेंसर होगा वो होगा 13 मेगापिक्सल का जो एक वाइड एंगल लेंस होगा, और थर्ड लेंस रहने वाला है वो यहाँ पर एक होगा 8 मेगापिक्सल का जो डेप्थ सेंसर रहने वाला है। अगर बात की है यहाँ पर फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो फ्रंट कैमरा 20 मेगापिक्सल का रहने वाला है। ये एक सिंगल कैमरा होगा जो सपोर्ट करेगा स्क्रीन फ्लैश और AI को। अगर इसके बाद में बात की है यहाँ पर बैटरी की तो बैटरी आपको मिलने वाले 4000 mAh की जो आएगी Qualcomm क्विक चार्ज 4.0 के साथ में। साथ ही आपको यहाँ पर USB Type-C और 3.5 mm का ऑडियो जैक भी आपको देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद में अगर बात करते हैं यहाँ पर सॉफ्टवेयर की MIUI की तो यहाँ पर आपको MIUI 10 मिलने वाला है जो बेस्ड होगा Android Pie 9.0 पर। अब इसके बाद में बात करते हैं इसके प्राइस की। दोस्तों, जो इसका प्राइस रहने वाला है ना इंडिया के अंदर वो लगभग 23,000 रुपये से लेकर 27,000 से स्टार्ट हो सकता है, जिसका जो लोअर वेरिएंट रहने वाला है। अगर बात करें इसके लॉन्च डेट की दोस्तों, लॉन्च डेट अब इसकी डिले हो चुकी है, मई से चली गई जून में। तो अब ये जून के अलावा मिड में लॉन्च हो सकता है और इसके लॉन्च होने के रूमर्स अभी यही लगाए जा रहे हैं। दोस्तों, फिलहाल तो आज की वीडियो में ये थी पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर Redmi K20 Pro के बारे में। अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, तो मैं उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूंगा। तो दोस्तों, अगर आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी हो इस वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट शेयर कीजिए। और दोस्तों, ऐसे इन्फॉर्मेशन के लिए आपने अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लेना है। तो अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आपका दिन शुभ रहे।